एक बंदर था, गांव की तरफ जा रहा था, उसको 2 मुट्ठी भर के मटर के दाने मिल गए। उसमें से क्या हुआ, वो जैसे आगे की तरफ बढ़ा, उसके एक मुट्ठी से एक मटर का दाना गिर गया। उसको उठाने के चक्कर में वो नीचे झुका और दाना उसके हाथ से गिर गया, और उसको उठाने के लिए फिर दोनों मुट्ठी का दाना गिर गया, और फिर वो मटर के दाने को उठा के इधर उधर छींट दिया और गुस्से में बाहर चला गया। इसलिए जो हमारे पास है उसको सेफ़ रखिए, जो जा रहा है जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं है और उसको रिकवर करने में हमारा ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, तो उसको जाने दीजिए। ये मैंने कहानी बताई द 48 लॉ ऑफ द पावर बुक से। थैंक यू।